अस्सलाम वालेकुम और वेलकम बैक। सो अभी मैं लंच बना रही हूँ एंड थोड़ी देर बाद मैंने जाना है एनुअल डिनर पे। सो ये है जी मेरा आउटफिट। मैंने ये आउटफिट सेलेक्ट किया है और ये साथ में मैंने शूज़ पेयर किए हैं इसके साथ। एंड लेट मी शो यू माई ज्वेलरी। मैंने इतने मज़े के क्यूट से इयरिंग्स निकाले हैं। वेट अ सेकंड, मैं आपको दिखाती हूँ अभी। जस्ट लुक एट दिस, कितने क्यूट हैं ये। और ना बिल्कुल सही जा रहे हैं इस ड्रेस के साथ। वैसे भी इतना ज़्यादा फैंसी तो तैयार होना नहीं है, तो बिल्कुल साथ ये साथ मैच भी कर रहे हैं और साथ सही लग रहे हैं। किसी रोज बारिश जो आए। मैंने इंजॉय किया। बहुत ज़्यादा मज़ा वापसी भी आया राइड का। ठीक है, तो वापसी भी बड़े मज़े का मौसम है, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी एंड आई रियली रियली एंजॉयड। तो बस ये है कि अभी मैं चेंज तो खैर नहीं करूँगी, लॉन का सूट है तो बस अब मैं सोने लगी हूँ। एंड आई विल मीट यू नेक्स्ट टाइम। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।